तो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। हम आ चुके हैं पबजी द मोबाइल के एक ब्रांड न्यू गेम प्ले में वापस। और गाइस, मैंने जैसा कि आप लोगों को कहा था गाइस, मैं कल पिस्तौल का चैलेंज लाऊंगा। तो गाइस, ये रहा आप लोगों के लिए पिस्तौल का चैलेंज। भाई इसमें मैं सिर्फ पिस्तौल चला रहा हूँ और भाई इनमी लोग क्या क्या चला रहे हैं। भाई एक बंदा P90 चला रहा है, भाई एक बंदा क्या क्या Win84, कभी क्या शॉटगन, कभी कुछ। भाई बहुत तगड़ा चला रहा है भाई। मगर और तो गाइस, इस गेम प्ले भाई पहले का पार्ट में क्यों नहीं ला पाया भाई। उस पार्ट में मेरा 14 किलो हो चुका था। मुझे लगा मैंने रिकॉर्डिंग खोला है, मगर भाई जब देखा भाई रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा। भाई क्या ही एक गजब है भाई, गजब। उसके बाद मैंने फिर से एक बार किया भाई, फिर से नहीं हो रहा था भाई। मुझे लगा मेरा ये गेम प्ले वेस्ट है। और देखो भाई ये क्या है, बुलेट गायब, मगर भाई हाथ में कुछ नहीं आया। ये क्या था भाई। और मजबूरन मुझे शॉटगन चलाना पड़ा भाई। भाई मैंने ये शॉटगन सिर्फ सपोर्टिंग गन के लिए रखा है और मैंने इसे चलाया नहीं, बस यही एक बार चलाया क्योंकि मेरे पास बुलेट्स ख़त्म थे यार। उस वक्त मेरे 14 किल थे जब रिकॉर्डिंग नहीं हुआ। और गाइस देख सकते हो भाई, जाकर कमेंट में स्पैम कर दो गाइस, कितने किल है, कितने किल होंगे गाइस। गाइस इमेजिन कर सकते हो गाइस, बंदे के पास P90 है भाई, और ड्रेस भी भाई नूब टाइप तो नहीं है भाई, क्या ही कहूँ। मगर भाई तुम्हारे भाई ने 23 किल मार दिया, क्या ही भाई गजब गेम प्ले था। और गाइस एक और गेम प्ले आप सबके लिए लाया हूँ, जो आप सबको दर्शाएगा कि भाई ऊजी क्या ही बीस्ट गन है भाई, क्लोज रेंज में तबाही। तो गाइस उस गेम प्ले को भी इंजॉय करो। और इस भाई ये 23 किल भाई, इसके लिए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ठोक दो यार चैनल को। और गाइस मैं ऐसे ही चैलेंज लाता रहूँगा, मगर आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा इस चैनल को। तो जल्दी से जाओ गाइस, सब्सक्राइब दिस चैनल वॉरियर गेमिंग। और गाइस मुझे क्या आप लोगों को ये भी बताना पड़ेगा कि जाकर भाई बेल आइकन भी बजाओ भाई। सब्सक्राइब, सिर्फ सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होगा भाई, जाकर बेल आइकन बजाओ ताकि आपको मेरी वीडियोस भाई जब भी मैं डालूँ भाई 10 सेकंड के अंदर मिल जाए भाई। तो जाकर बेल आइकन को भी दबाओ भाई, बहुत छोटा गेम प्ले है ये। तो गाइस सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब भाई। सपोर्ट भाई किधर है भाई, सपोर्ट किधर है भाई, मुझे तो नहीं दिखा। और मैंने यहाँ पर सिर्फ यूजी चलाने का फैसला किया था, मगर भाई मैंने M416 सिर्फ सपोर्टिंग गन के उससे रखा है। मैं सिर्फ इसे सपोर्टिंग गन की तरह चलाऊँगा भाई। कभी कभी जब मुझे लगेगा कि भाई नहीं भाई, नहीं हो सकता भाई, यूजी से काम ही नहीं है भाई, रिलोड करने में 2-3 घंटा लग जाता है भाई, क्या ही, तभी चलाऊँगा गाइस। तो भाई आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल विद द ब्रॉड न्यू गेम प्ले ऑफ द पबजी मोबाइल with a new challenge. Bye bye. Hope you guys enjoyed this video and don't forget to subscribe the channel Warrior Gaming. Okay, bye.